السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وكريمنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله على النبي وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة وقال الرسول صلى الله عليه وسلم الحياء شعبة من الإيمان أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللہ تعالیٰ نے بے انتہا محبت کا کرم کا شفقت کا عنایت کا معاملہ کیا جمعہ کی ان بابرکت نورانی گھڑیوں میں اپنے پاک بارگاہ میں حاضری کی سعادت و توفیق عطا فرمائی دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب کے حاضر ہونے کو مل بیٹھنے کو سجدہ ریز ہونے کو دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے کو قبول فرما لے اور دعا کیجیے مسجد کے باہر قدم رکھنے سے پہلے پہلے اللہ ہم تمام کو اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے۔ گزشتہ دو جمعہ سے یہ بات عرض کی جا رہی ہے اس وقت ہمارے پورے ملک میں ملک کے کونے کونے سے اور چپے چپے سے ہر ریاست سے ہر شہر سے یہ خبریں آ رہی ہیں اور دیکھنے اور سننے کو مل رہی ہیں جس سے کلیجہ پارا پارا ہو جاتا ہے اور آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ آپ یوٹیوب کھولیے، فیس بک پہ دیکھیے، اخبار کا مطالعہ کیجئے، ہر دن ایسی خبر شائع ہو رہی ہے اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کو ملتی ہیں جس سے سر شرم سے جھک جاتا ہے، اور مسلمان اگر غیرت مند ہو تو مسلمان شرمانے لگتا ہے اور پچھتانے لگتا ہے۔ مسلم بچیاں غیر مسلم بچیوں کے ساتھ میں جگہ جگہ پکڑی جا رہی ہیں، برقع پوش بچیاں غیر مسلم بچوں کے ساتھ میں فرار ہو رہی ہیں، ایک بڑی تعداد ہندوستان کی مسلم بچیوں کی مرتد بن رہی ہے۔ ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچیوں کو ایمان کی حقیقت سمجھائیں، ان کو بتائیں ایمان کتنی بڑی دولت ہے، ایمان کے بعد اپنے بچیوں کو یہ سمجھائیں اور یہ بتائیں کہ دیکھو حیا ہے تو ایمان ہے، حیا نہیں تو ایمان نہیں ہے۔ بے حیا سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں اور جو حیا دار ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوتے ہیں۔ حیا سے زندگیوں میں برکت آتی ہے، بے حیائی سے زندگیوں سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ جو بے حیا ہوتے ہیں ان پہ اللہ کی لعنت برستی ہے، اور جو حیا دار ہوتے ہیں ان کے ساتھ اللہ کی رحمت ہوتی ہے۔ یہ بات اپنی بچیوں کو اور اپنی لڑکیوں کو اور گھر کی ماں بہنوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ حیا بڑی دولت ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سچی زبان سے فرمایا الحیاء من الایمان، حیا ایمان کا حصہ ہے، والایمان فی الجنہ، اور ایمان آدمی کو جنت میں لے جاتا ہے، والبداء من الجفا، اور بے حیائی یہ ظلم ہے، اور ظلم یہ آدمی کو جہنم میں لے جاتا ہے۔ حیا آدمی کو جنت میں لے جاتی ہے اور بے حیائی آدمی کو جہنم میں لے جاتی ہے۔ سرکار نے فرمایا اذا فاتک الحیا ففعل ما شئت، حیا نہیں ہے تو تو جو چاہے وہ کر لے۔ بے حیا آدمی سب کچھ کر لیتا ہے، جس میں شرم نہیں ہے، جو آدمی ذلیل بنتا ہے وہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ اس لیے فرمایا ہر دین کی کچھ خاصیتیں ہوتی ہیں، ہر دین کی کچھ عادت ہوتی ہے۔ جیسے کفر ہے اس کی کچھ عادت ہے، عیسائی ہے اس کی کچھ عادتیں ہیں، یہودیت ہے اس کی کچھ عادت ہے۔ فرمایا اسلام کی ایک عادت ہے اور اسلام کی عادت حیا ہے۔ حضور نے فرمایا اسلام اس کی عادت ہے اور اسلام کی عادت حیا ہے۔ اپنے بچیوں کو سمجھائیں، حیا کے ساتھ زندگی گزاریں۔ حیا یہ بچیوں کی خمیر میں اللہ تعالیٰ نے ڈالا ہے، لڑکیوں کے عورتوں کے خمیر میں حیا کا عنصر ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے حیا عورتوں میں رکھا ہے۔ جب عورت بے حیا ہو جائے اور بچیاں بے حیا ہو جائے تو معاشرہ بدبودار ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حضرت سلمان
फ़ारसी रदी अल्लाह तआला रिवायत करते हैं, फरमाते हैं हुजूर ने फरमाया अगर मुझे आसमान से गिरा के दो टुकड़े कर दिए जाएं तो मुझे ये बात मंजूर है। फरमाया मुझे आसमान से गिरा के मेरे दो टुकड़े कर दिए जाएं तो मुझे ये बात मंजूर है। ये बात मंजूर नहीं है कि मैं किसी का सतर देखूं, कोई मेरा सतर देखे, मैं किसी का सतर देखूं, छुपी हुई चीज़ देखूं और कोई मेरी छुपी हुई चीज़ देखे, ये बात मुझे मंजूर नहीं। हुजूर ने मुसलमानों को तालीम दिया, सबक पढ़ाया, मैसेज दिया और मुसलमानों को समझाया देखो तुम्हारे दो टुकड़े कर दिए जाएं ये तुम्हें मंजूर हो, लेकिन तुम बेहया हो जाए तुम्हें ये बात मंजूर नहीं होना चाहिए। तुम्हारे नबी को ये बात मंजूर नहीं, तुम कैसे आशिक हो, नबी के कैसे नाम लेवा हो, नबी से कैसे मोहब्बत का दम भरते हो। तुम्हारे नबी तो कुमारी लड़की से ज़्यादा शर्माते थे। अम्मा जान हज़रत आयशा फरमाती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुमारी लड़की से ज़्यादा शर्माते थे। वो लड़की अभी जिसकी शादी नहीं हुई, जिसने मर्द का चेहरा नहीं देखा है, वो लड़की जो रुख्सत हो के दूसरे के घर नहीं गई, हुजूर उससे ज़्यादा शर्माते थे, कुंवारी लड़की से ज़्यादा शर्माते थे। आज शर्म हया उम्मत से ख़त्म हो गई है, जगह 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 बच्चियाँ, मुस्लिम बच्चियाँ, मुस्लिम बहनें जगह जगह ऐसे गैर मुस्लिम बच्चियों के साथ में भाग रही है और यूँ कह रही है कि मैं इसके साथ शादी करने तैयार हूँ, मैं मज़हब बदलने तैयार हूँ। बेहयाईपन का रिवाज पड़ गया है, आम हो गई बेहयाई, बेहयाईपन। वजह उसकी ये है माँ बाप अपने बच्चियों को सब समझाते हैं, सब खिलाते हैं, सब ला के देते हैं, अच्छे से अच्छे कपड़े पहनाते हैं, लेकिन हया की तालीम अपने बच्चियों को नहीं देते। आप अपने बच्चियों को हया की तालीम दो, ये बाप की ज़िम्मेदारी है, भाई की ज़िम्मेदारी अपनी बहन को हया की तालीम दे, हया के बारे में समझाएँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत अस्मा आई, हज़रत अस्मा रदी अल्लाह तआला अन्हा हुज़ूर की रिश्ते में साली लगती थी, हज़रत अबू बकर की बेटी लगती थी। हज़रत अस्मा आई हुज़ूर के पास, उनका जो दुपट्टा था वो बारीक था दुपट्टा, पतला दुपट्टा था, ओढ़नी हज़रत अस्मा के बदन पे जो थी वो बारीक थी। तो रसूलुल्लाह ने चेहरा फेर लिया, हुज़ूर ने मुंह फेर लिया, चेहरे अनवर फेर लिया, हज़रत अस्मा से बात नहीं किया। फिर हुज़ूर ने फरमाया जब लड़की बाली हो जाती है तो ज़रूरी है वो मोटा कपड़ा पहने और बहाया ज़िंदगी गुजारे। हुज़ूर ने फरमाया जब लड़की शादी की उम्र को पहुँच जाती और बाहया हो जाती है, हुज़ूर ने फरमाया फिर उस लड़की के लिए ज़रूरी है वो पर्दा करे, मोटा कपड़ा पहने, पर्दा करे, अपने बदन को छुपाए। कायनात के सरदार ने अपने साली से चेहरा फेर के क़यामत तक के मुसलमानों को बताया तुम्हारी बहन बेहया हो जाए तो चेहरा फेर लो, तुम्हारी बेटी बेहया हो जाए तो चेहरा फेरो, उसे सबक सिखाओ, उससे एराज करो, अब उससे मोहब्बत मत करो, उसको बताओ कि देखो तुम किस रास्ते पे चली हो, तुम जहन्नम के रास्ते पे चली हो। बेहयाई का रास्ता जहन्नम का रास्ता है, बेहयाई का रास्ता अल्लाह की नाराज़गी का रास्ता है। हया ये ईमान का शोबा है, अलहया उशअबतु मिनल ईमान, हया ईमान का शोबा है, ईमान का शोबा। जब कोई बेहया हो जाते हैं तो वह बेईमान हो जाते हैं। एक मरतबा रसूलुल्लाह अल्लाह के हबीब कायनात के सरदार साकी कौसर शाफी महशर रहमतुल्लिल आलमीन शफीउल मुदनबी आप मदीने की गली से गुजर रहे थे तो एक साहब अपने भाई को नसीहत कर रहे थे और यूं कह रहे थे तुम बहुत ज़्यादा शर्माते हो, यूं कह रहे थे तुम बहुत ज़्यादा शर्माते हो, इतनी शर्म अच्छी बात नहीं है, शर्म नुकसानदेह है, तुम ज़्यादा मत शर्माया करो, शर्म ज़्यादा नुकसानदेह है, तुम बहुत ज़्यादा शर्माते हो। तो रसूलुल्लाह ने सुना तो आपने फरमाया तुम क्या कह रहे थे, तो उन साहब ने कहा मैं अपने भाई को नसीहत कर रहा था ज़्यादा मत शर्माओ, शर्माना अच्छी बात नहीं है, शर्माना नुकसानदेह है। तो रसूलुल्लाह नाराज़ हो गए, आपने फरमाया शर्म हया तो ईमान का हिस्सा है, शर्म ईमान का हिस्सा है, अपने भाई को ऐसी नसीहत मत करो, उससे कहो कि शर्माना अच्छी बात है, शर्म हया तो ईमान का हिस्सा है। हुजूर जो भाई अपने भाई को बेशर्मी का सबक दे रहा था रसूलुल्लाह ने फरमाया कि तुम इसको शर्म का सबक दो और इसको बताओ शर्माना अच्छी बात है, हया ईमान का हिस्सा है, भाई से कहो हया के साथ ज़िंदगी गुजारो, बेहया से अल्लाह नाराज़ होते हैं। एक मर्तबा हज़रत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं रसूलुल्लाह घर में मौजूद थे, रावी फरमाते कई जगह का वाकिया है, एक जगह का किस्सा नहीं है, कई जगह का वाकिया है। हज़रत आयशा फरमाती हैं अल्लाह के हबीब हमारे घर में थे, आप बैठे हुए थे,
आपका कपड़ा आपकी रान से हटा हुआ था, रान मुबारक से कपड़ा हटा हुआ था। हज़रत अबू बकर तशरीफ़ लाए, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लाए तो हुजूर वैसे ही बैठे रहे जैसे पहले बैठे थे। आपने अपनी हैत नहीं बदला, रसूलुल्लाह सीधे नहीं बैठे, अपनी चादर से रान को नहीं ढांका, जैसे बैठे थे उस हालत में बैठे रहे। हज़रत अबू बकर आए, हुजूर से बात करते रहे, फिर हज़रत उमर आए इजाज़त लेके, रसूलुल्लाह वैसे ही बैठे रहे, आपने अपना तरीक़ा नहीं बदला और आप सीधे नहीं बैठे और आप वैसे ही बैठ के हज़रत उमर से बात करते रहे। हज़रत उस्मान गनी तशरीफ़ लाए, हज़रत उस्मान गनी हुज़ूर के दामाद उस्मान गनी तशरीफ़ लाए, इजाज़त लेके अंदर आना चाहते थे तो रसूलुल्लाह ने कहा इजाज़त बाद में दो उस्मान को, आपने पहले अपना कपड़ा सही किया, राने मुबारक को चादर से ढांका, फिर टेक लगा के बैठे, फिर उस्मान से कहा उस्मान अंदर तशरीफ़ लाओ। हज़रत उस्मान अंदर तशरीफ़ लाए, बहुत देर तक तीनों बात करते रहे रसूलुल्लाह से। बहुत देर के बाद जब तीनों चले गए तो हज़रत आयशा ने कायनात के सरदार अल्लाह के हबीब से पूछा, अल्लाह के हबीब अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला मेरे बाप आए थे, आपके साथी थे, उम्र में आपसे 2 साल छोटे थे और आप वैसे ही बैठे रहे, रान खुली हुई थी आपकी और आपने हज़रत अबू बकर से हया नहीं किया, शर्म नहीं किया, आप वैसे ही बैठे रहे। उमर आए, उमर तो सख्त है इस्लाम में, उमर तो सख्त हैं इस्लाम में, आप उमर के सामने भी वैसे ही बैठे रहे, आपने अपनी रान को नहीं ढांका, पर्दा नहीं किया और आप हज़रत उमर से बात करते रहे। फिर हज़रत उस्मान गनी आए तो आपने कहा उस्मान को बाद में इजाज़त देना, पहले मुझे सीधे बैठने दो, तो आप उस्मान से आपने हया किया और अपनी रान मुबारक को ढांका। फिर उस्मान आए, आपने उस्मान से बात किया, अबू बकर आए रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उमर आए रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप वैसे ही बैठे रहे, सीधे नहीं बैठे, उस्मान आए तो आप सीधे क्यों बैठे? क्या फरमाया हुजूर ने? फरमाया मैं उससे हया क्यों ना करूं जिससे फरिश्ते हया करते, मैं उससे हया क्यों ना करूं जिससे फरिश्ते हया करते, उस्मान तो वो है जिससे आसमान के फरिश्ते हया करते हैं। उस्मान गनी से आसमान के फरिश्ते शर्माते हैं और आसमान के फरिश्ते हया करते हैं। आदमी ज़िंदगी में हया करता है तो फरिश्ते उससे हया करते हैं और आदमी हया नहीं करता तो फरिश्ते उससे हया नहीं करते। हया ईमान का शोभा है और ख़ास तौर से मर्दों को ये बताया गया कि देखो तुम्हारे घर की औरतों को तुम हया की तालीम दो, उनको बताओ हया के बारे में, अपने घर वालों की जिम्मेदारी तुम पे ज़्यादा है, बच्चियों को सामने बिठा के बताओ, नंगे नाश मत देखो, बेहया चीज़ें मत देखो, फिल्म मत देखो, सीरियल मत देखो, नंगी चीज़ें मत देखो, तुम्हारी जिम्मेदारी। कल क़ियामत के दिन भाई को अल्लाह अदालत में खड़ा करके कहेंगे तेरी बहन बेहयाई के नज़ारे करती थी और बेहयाई के चीज़ें देखती थी और तुझे शर्म नहीं आती थी और गैरत नहीं आती थी, तो बताओ अल्लाह के सामने क्या जवाब देंगे? बाप को पूछेंगे अल्लाह तेरी बेटी बड़ी हो गई थी, शादी की उम्र को पहुंची थी और तेरे घर में शैतान का डरवा था और तेरी बेटी के हाथ में स्क्रीन टच मोबाइल था, स्मार्टफोन था, वो गलत चीज़ें देखती थी और तू कुछ नहीं कहता था, तो बताओ बाप क्या जवाब देगा अल्लाह की अदालत में? अगर मुसलमान बाप, मुसलमान भाई, मुसलमान शोहर अपने घर की औरतों को हया की तालीम देगा तो ये वाकियात सुनने को नहीं मिलेंगे जिसको सुन के आदमी का सर शर्म से झुक जाता है। रोज़ाना ऐसे वाकियात देखने और सुनने को मिल रहे हैं। आप पढ़िए, इस्लामी तारीख पढ़िए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को हया के बारे में बताया, तालीम दी हया की। हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हुज़ूर की बीवी हैं, हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रसूलुल्लाह की बीवी, हमारी माँ, मेरी माँ, आपकी माँ, मुसलमानों की माँ, मशरिक़ के मुसलमानों की माँ, मगरिब के मुसलमानों की माँ, क़ियामत तक के आने वाले मुसलमानों की माँ है हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। हज़रत सौदा से किसी ने कहा सौदा आप हज उमरा नहीं करती, हज को नहीं जाती, उम्रे को नहीं जाती, तो हज़रत सौदा ने कहा मेरा हज भी हो गया, मेरा उमरा भी हो गया, अब ना मैं हज को जाऊँगी ना उम्रे को जाऊँगी। किसी ने पूछा आप घर से बाहर भी नहीं निकलती? कहा हाँ, मेरे अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया। क्या कहा? कहा मुझे मेरे अल्लाह ने हुक्म दिया है कि तुम घर में बैठी रहो, बाहर मत निकलो, और ये हुक्म हुजूर की मुबारक ज़बान से अल्लाह ने दिया। हुजूर ने हमें ये अल्लाह का पैगाम सुनाया, अल्लाह का मैसेज सुनाया और अल्लाह ने फरमाया रसूलुल्लाह के ज़रिए तुम अपने घर में रहो, बाहर मत निकलो। लोगों ने कहा दलील क्या है, प्रूफ क्या है, सबूत क्या है, बताओ तो सही, अल्लाह ने तुमसे कैसे कहा?
रसूलुल्लाह ने अल्लाह का पैगाम तुम तक कैसे पहुँचाया? तो हज़रत सौदा ने कहा, अल्लाह ने कहा, वो कर्न फी बुयूतिकुन वला तबर्रुजन तबर्रुजल जाहिलियतिल उला। देखो तुम अपने घर में रहो, बग़ैर ज़रूरत के घर से बाहर मत निकलो। औरतों के लिए हुक्म है, अल्लाह ताला औरतों से फरमा रहे हैं, क़यामत तक की औरतों से फरमा रहे हैं। ये सिर्फ सऊदी की औरतों को हुक्म नहीं है, ये मक्का मदीने की औरतों को तालीम नहीं है, क़यामत तक की मुसलमान औरतों से कहा गया, वह करना फी बुयूतिकुन, तुम अपने घर में रहो। और औरतों को कह के मर्दों से कहा जा रहा है कि अपने घर तो घर की औरतों को तालीम दो, उनको समझाओ, उनको ये सबक पढ़ाओ, उनको बतलाओ कि वो घर में रहें। औरत का घर में रहना बाहर निकलने से बेहतर है। हदीस में फरमाया, खैरु मसाजिदुन निसा कारु बुयूतिहिन, औरतों की सबसे बेहतरीन जगह उनके घर हैं। नमाज पढ़ना हो तो घर में नमाज पढ़ो, जितना औरत छुप के नमाज पढ़ेगी उसको उतना ज़्यादा सवाब मिलेगा। औरत का सहन में नमाज पढ़ने से बेहतर है कमरे में नमाज पढ़े, कमरे में नमाज पढ़ना बेहतर है, अंदर बंद कमरे में नमाज पढ़े, छुप के नमाज पढ़े। हुज़ूर ने फरमाया, महल्ले की मस्जिद में नमाज पढ़ने से बेहतर है घर में नमाज पढ़े। औरतों की सबसे बेहतरीन मस्जिदें उनके घर के कोने हैं। जब नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं है तो बग़ैर ज़रूरत के घर से बाहर निकलने की इजाज़त कैसी? तालीम के नाम पर बेहया बनने की इजाज़त इस्लाम कैसे दे सकता है? डिग्रियाँ लेने के नाम पर घर से बाहर निकल रही बच्चियाँ और ऐसी डिग्री ला रही जिससे मुस्लिम मुआशरा शर्म से झुक जा रहा है, मुस्लिम मुआशरे का सर शर्म से झुक रहा है, झुक जा रहा, पिता पानी हो जाता है, कलेजा मुंह को आ जाता है, पैरों तले ज़मीन निकल जाती है जब ये खबर सुनने को मिलती है कि मुस्लिम बच्ची तालीम के नाम पर गैर मुस्लिम बच्चे के साथ चली गई। इस्लाम इजाज़त नहीं देता। इस्लाम कहता है, वकर नफ़ी बुयूतिकुन, तुम घर में रहो, घर में रहना तुम्हारे लिए बेहतर है। मर्दों से कहा जा रहा, अपने घर की औरतों को कहो वो घर में रहें, बग़ैर ज़रूरत के बाहर निकलें। अब तो क्या कहा जाए, किस पे रोया जाए और किसके सामने सर धुना जाए? मर्दों की चीज़ ख़रीदने के लिए औरतें बाज़ार में जाती, अकेली नहीं जाती, घर की पूरी औरतों को, महल्ले की औरतों को दावत दे के जाती हैं कि मैं बाज़ार में जा रही हूँ, मेरे साथ चलो। एक चीज़ ख़रीदना है, 10 औरतें बाज़ार में जाती हैं। और अल्लाह कुरान में फरमा रहा, वकरना फ़ी बुयूतिकुन, देखो तुम अपने घरों में रहो, बाहर मत निकलो। हज़रत सौदा ने कहा, अल्लाह ने मुझसे कहा, वकरना फ़ी बुयूतिकुन, कि तुम अपने घर में रहो। जब से मैंने अल्लाह का ये हुक्म सुना मैं घर से बाहर नहीं निकलती। किताबों में लिखा है हज़रत असमा इस आयत के उतरने के बाद, हज़रत सौदा इस आयत के उतरने के बाद घर से बाहर नहीं निकली, यहाँ तक कि उनका जनाजा निकला वो नहीं निकली। जनाजा घर से निकला वो घर से नहीं निकली, ज़िंदगी में घर से नहीं निकली, मौत के बाद उनका जनाजा घर से बाहर निकला। तो इस्लाम तालीम देता हया की, पर्दे की तालीम देता। औरतों को बताओ हया ये ज़रूरी है औरत के लिए। जिस औरत के बाल नज़र आते हैं वो औरत खोपड़ी के बल लटकाई जाएगी और उसकी खोपड़ी में आग लगा दी जाएगी। फरिश्ते कहेंगे ये कौन औरत है, लोग कहेंगे ये कौन औरत है, फरिश्ते कहेंगे ये वो औरत है जो अपने बाल गैर महरम को बताती थी। बाल बताने का ये बवाल है, तो आप अंदाज़ा लगाओ गैर महरमों से फिर मुर्तद बनने का क्या बवाल होगा, गैर महरम के साथ ज़िंदगी गुजारने का क्या बवाल होगा, उसके साथ चैटिंग करने पर क्या बवाल होगा, उसके साथ दोस्ती करने पे क्या बवाल हो? ये वो बातें हैं जो घर में अपनी औरतों को बताना है। हम ज़रूर पूछते हैं पैसे दिए थे क्या हो गया, लेकिन कभी बाप बेटी से पूछता है, बेटी आप बाहर गई थी, आप पर्दा करके गई थी, आपने पर्दे के बारे में क्या मालूम किया? हया कितनी ज़रूरी चीज़ है आपको मालूम है? कोई बाप कभी अपनी बेटी को सामने बिठा के पूछता है, कोई भाई अपने बहन को सामने बिठा के पूछता है कि बहन बताओ किससे पर्दा करना है किससे पर्दा नहीं करना है? कभी हम अपनी ज़िंदगी में अपनी बच्चियों से नहीं पूछते। हम तो ये समझते हैं हमारी बच्चियां आज़ाद हैं, आज़ाद नहीं है। इस्लाम ने क़ैद करके उनको आज़ाद किया, आज़ाद करके क़ैद नहीं किया, ये तो मगरिब की पॉलिसी है। उनको आज़ाद करके क़ैद कर दिया गया, आज़ाद करके उनको मज़लूम बना दिया गया, आज़ाद करके खिलौना बना दिया गया, औरतों की हैसियत ख़त्म कर दी गई। इस्लाम कहता है नहीं, उन्हें क़ैद करो, इसी में उनकी आज़ादी है, उन्हें कैद करके रखो, उन्हें पर्दे में रखो, इसी में उनकी हिफाजत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हया की तालीम दिया और बताया कि औरत हया के साथ ज़िंदगी गुजारे।
हया के साथ औरत ज़िंदगी गुजारे। रसूलुल्लाह ने हया की तालीम दिया। पूरे अंबिया, जितने अंबिया दुनिया में तशरीफ़ लाए, हर नबी ने अपनी कौम को हया की पर्दे की तालीम दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में लिखा, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, बुखारी शरीफ की, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नबी बनने से पहले, नबी बनाए जाने से पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अभी नबी नहीं बने थे, हया के साथ रहते थे। उनकी कौम में हया नहीं थे, उनकी कौम पूरी एक साथ नहाती थी, बग़ैर कपड़ों के नहाती थी, नंगे नहाते थे सब, मर्द औरतें सब एक जगह जमा होते थे और बेहयापन के साथ नहाते थे और गुसल करते थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कपड़े पहन के नहाते थे, बंद कमरे में नहाते थे। तो लोगों ने यह कहना शुरू कर दिया, मूसा में ऐब है, मूसा ऐबदार हैं, मूसा की जिल्द ख़राब हो गई है, मूसा ऐबदार हैं, इसलिए मूसा छुप के नहाते हैं, उनका ऐब ज़ाहिर ना हो। हर नबी बेऐब होता है, जो ऐबदार होता है वो नबी नहीं होता, जिसमें ऐब होता है वो नबी नहीं होता। कुछ लोग नबूवत का दावा करते हैं और वो काने होते हैं, अंधे होते हैं, एक आँख उनकी ख़राब होती है, नबी नहीं हो सकते। नबी तो खूबसूरत होता है, अल्लाह ताला नबी को खूबसूरत बनाते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में मशहूर हुआ कि मूसा अलैहिस्सलाम तो ऐबदार हैं, अल्लाह ज़ाहिर करना चाहते थे मूसा बेऐब हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक पत्थर पे अपने कपड़े रख के नहा रहे थे बंद कमरे में, वो पत्थर कपड़े लेके उड़ा, उड़ा नहीं, अल्लाह ने उसको उड़ाया, पत्थर कपड़े लेके उड़ा और जाने लगा। तो हज़रत मूसा ने देखा मेरे कपड़े पत्थर लेके दौड़ रहा है और भाग रहा है, तो हज़रत मूसा पत्थर के पीछे दौड़े और कहने लगे, या हजर सोबी, या हजर सोबी, ए पत्थर मेरे कपड़े तो दे दे, मेरे कपड़े तो दे दे, ए पत्थर मेरे कपड़े तो दे दे, मेरे कपड़े दे दे। वो पत्थर लोगों के दरमियान गया, लोगों ने हज़रत मूसा को देखा, अरे मूसा तो बेऐब हैं, उनके बदन में कोई जिल्द ख़राब नहीं है, चमड़ा ख़राब नहीं है, उनकी स्किन ख़राब नहीं है। तो लोगों को पता चला मूसा तो बेऐब है। फिर वो पत्थर नीचे आया, हज़रत मूसा ने कपड़े लिया, जलाल बचपन से था मूसा अलैहिस्सलाम ने, हज़रत मूसा पत्थर को मारने लगे, उस पत्थर में सुराख बन गए और पत्थर से कहते, तू मेरे कपड़े लेके क्यों उड़ा था, और जैसे उस पत्थर को मारते थे उसमें सुराख होते थे। बाज़ मौरखी ने लिखा 3 सुराख हुए, बाज़ ने लिखा है 5 सुराख हुए, बाद में उस पत्थर से चश्मे जारी हुए, पानी के चश्मे जारी हुए। हया, हर नबी की, हर नबी को हया की दावत दी गई, हर नबी से कहा गया अपनी कौम को हया के दावा, हया की दावत दो। नबी की नस्ल बाहया होती, जो लोग बाहया होते हैं वो नस्लदार ईमान होते हैं, ईमानदार होते हैं, और जो जिनके ज़िंदगियों में हया नहीं होती, माफ़ कीजिए, उनकी नस्लें ख़राब होती, उनकी नस्लों में हया नहीं होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हया की तालीम दिया और फरमाया, हया के साथ ज़िंदगी गुजारो और अपने बच्चियों को हया के बारे में बताओ। किताबों में लिखा है, हदीस की किताबों में, अबू हुदैल एक साहब हैं, फरमाते हैं, हुजूर की एक ज़मीन थी मदीना में, आपने ज़मीन लिया था मदीना में, आपकी एक ज़मीन थी, आपने एक आदमी को काम पर रखा था, उस ज़मीन पर नौकर रखा था, वो नौकर ज़मीन पर काम करता था, उसकी आमदनी रसूलुल्लाह को ला के देता था। एक मरतबा रसूलुल्लाह ज़मीन पर तशरीफ़ ले गए देखने के लिए, आपने देखा वो ग़ुलाम नंगा है, उसके बदन में कपड़े नहीं हैं और वो ज़मीन पर काम कर रहा है, तो हुजूर नाराज़ हो गए। आपने उस ग़ुलाम से कहा, ग़ुलाम इस ज़मीन में जो कुछ है वो उंडेल ले और ले ले, और अपने कपड़े समेट ले और हिसाब कर ले, और जो पैसे बनते हैं वो मुझसे ले ले और चला जा। तो ग़ुलाम ने कहा, रसूलुल्लाह मुझसे कोई गलती हुई? हुजूर ने फरमाया, तुझसे काम करने में कोई गलती नहीं हुई, लेकिन फरमाया, जो बेहया है हम उससे काम नहीं ले सकते, जो बेहया है हम उससे अपने ज़मीन में काश्त नहीं करवा सकते, बेहया से हम काम नहीं करवा सकते। हुजूर ने उस ग़ुलाम को छुट्टी दे दिया और उसके पैसे दे दिए और उससे कहा, तू कल से काम पर मत आना, हम बेहया लोगों से काम नहीं कर सकते। आप अंदाज़ा लगाओ, हुजूर ने फरमाया, बेहया से हम काम नहीं ले सकते, हम बेहयाओं के साथ कैसे ज़िंदगी गुजार सकते, बेटी बाहया है उसके साथ कैसे ज़िंदगी गुजार सकते, घर में औरतें जिंदा बेहया हैं उनके साथ कैसे ताल्लुकात कायम कर सकते। रसूलुल्लाह अपने सहाबा के साथ तशरीफ़ ले जा रहे थे, हज़रत अस्मा हुजूर की साली थी, घर का काम खुद करती थी, एक ज़मीन से हज़रत अस्मा कुछ खजूर की गुठलियाँ समेट के लेके आ रही थी, सर पर वज़न था। रसूलुल्लाह ने देखा तो फरमाया, अस्मा हमारे घोड़े पे और हमारे ऊँट पे सवार हो जाओ, हम तुम्हें घर तक पहुँचा देंगे। तो हज़रत अस्मा ने कहा, नहीं अल्लाह के हबीब,
मैं आपके साथ सवार नहीं हो सकती, मुझे ज़ुबैर की गैरत याद आ रही है। ज़ुबैर उनके शोहर हैं। फरमाया मुझे ज़ुबैर की गैरत याद आ रही। पता ये चला अगर आप शोहर हैं तो आप गैरतदार होना चाहिए, आप भाई हैं तो अपने बहन के बारे में गैरतदार हो, अगर आप बाप हैं तो अपनी बेटी के बारे में गैरतदार हो। आपके घर की औरतों को पता चले हमारे घर के मर्द बेगैरत नहीं है, वो गैरतदार है, वो हयादार है। हज़रत अस्मा कहने लगी अल्लाह के नबी ये मेरे शोहर ज़ुबैर उनसे गैरत आती है। रसूलुल्लाह तशरीफ़ लाए, हज़रत अस्मा को इसरार नहीं किया। बाद में हज़रत अस्मा ने हज़रत ज़ुबैर से कहा हुजूर मुझसे कह रहे थे सवार हो जाओ लेकिन तुम्हारी गैरत याद आ गई, मैं सवार नहीं हो सकी। हज़रत ज़ुबैर रोने लगे, कहने लगे पगली क्या मैं हुजूर से भी गैरत करूँगा, क्या मैं रसूलुल्लाह से भी गैरत करूँगा। आप अंदाज़ा लगाओ शोहर की गैरत याद करके, हुजूर जो कायनात में सबसे अच्छी ज़ात है, आप जैसा अच्छा ना दुनिया में आया ना क़ियामत तक आएगा, हज़रत अस्मा हुजूर के साथ सवार नहीं हो रही शोहर की गैरत याद करके। आज हमारी बहन मुस्लिम बहन गैर मुस्लिम बच्चे की गाड़ी पर सवार होती है, उसको बाप की गैरत याद नहीं आती, उसको भाई की गैरत याद नहीं आती, उसको मुस्लिम मुआशरे की गैरत याद नहीं आती, बेगैरत बन के बग़ैर मुस्लिम की गाड़ियों पर सवार हो रहे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हया की तालीम दिया, मर्दों को बताया अपनी औरतों को हया की तालीम दो, गैरत अपने अंदर पैदा करो। एक वाकया सुना के बाद ख़त्म कर दूँ। एक साहब की नई नई शादी हुई थी रसूलुल्लाह के ज़माने में, 8-10 दिन हो गया था शादी हुए, वो साहब हुजूर के साथ रहते थे। उन्होंने हुजूर से कहा अल्लाह के नबी मैं घर जाना चाहता हूँ। रसूलुल्लाह ने इजाज़त दिया। वो घर आए तो देखा उनकी बीवी दो किवाड़ों के दरमियान खड़ी है, नहीं दुल्हन नहीं दुल्हन, दरवाजे के दो किवाड़ों के दरमियान खड़ी है। इनको गैरत आई, इन्होंने नेज़ा निकाला और बीवी को मारना चाहते थे। बर्दाश्त नहीं हुआ कि मेरी बीवी अभी तो दुल्हन बन के आई है, वो बाहर कैसे आई, चौखट पे कैसे आई, दरवाजे के बीच में कैसे खड़ी रही। नेज़ा निकाल के बीवी को मारना चाहते थे तो बीवी ने कहा मेरे सरताज जल्दी मत कीजिए, आप पहले मेरी बात तो सुन लीजिए उसके बाद मारिए। शोहर ने कहा क्या बात है, तो कहा घर में बड़ा सा सांप निकल गया, सांप के डर से मैं बाहर आई वरना मैं बाहर नहीं आती थी। शोहर ने कहा अच्छा हुआ तुमने बताया घर में सांप निकला था इसलिए तुम बाहर आई, अगर तुम कोई हीला ना बताती और अगर तुम ये ना बताती तुम किस वजह से बाहर आई तो मैं आज इस नेज़े से तुम्हारा काम तमाम कर देता। क्या गैरत थी उस ज़माने के मर्दों में, इसलिए इस्लाम का बोलबाला था, इस्लाम ज़िंदा था। ऐसे वाकयात सुनने को नहीं मिलते थे। औरतों के मुर्तद होने, औरतें जो मुर्तद हो रही इस वक्त में, उसकी दो वजह, एक वजह ईमान की अहमियत नहीं मालूम, दूसरी वजह उनको हया की तालीम नहीं दी जा रही। अगली जुमा में